باپ بیٹے کے تعلقات، ماں بیٹی کے تعلقات، بھائی بھائی کے تعلقات، میاں بیوی کے تعلقات، رشتہ داروں کے تعلقات، پڑوسیوں کے تعلقات اگر اچھے ہیں اور یہ صحیح فنکشن کر رہے ہیں تعلقات تو زندگی جم رہی ہے. اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے میاں بیوی میں، اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے ماں باپ میں، اولاد میں اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے، بھائیوں میں. جب کسی کی شادی ہوئی، غمی ہوئی، کچھ ہوا، سب موجود ہیں، سب آ گئے، سب شریک ہو گئے، سب نے کوآپریٹ کیا، یہی زندگی جنت ہے. اور یہی جب نفرت پیدا ہو جاتی ہے تو ان کا بھائی بھائی میں صاحب سلامت بند ہے، باپ الگ رہتا ہے، بیٹا الگ رہتا ہے، میاں بیوی میں رات بھر لڑائی ہو رہی ہے، یہی زندگی جہنم. تو معلوم ہے کہ جنت بھی یہی محبت ہے اور جہنم بھی یہی محبت ہے، دونوں چیزیں محبت ہیں. اب یہ کہ ادھر والی محبت کی قیمت زیادہ ہے، ادھر والی محبت کی قیمت کم ہے. کیوں کم و زیادہ ہے؟ اس کی وجہ بھی سنیے. محبت کی قیمت کم و زیادہ نہیں ہے، محبت کی قیمت ایک ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ جس محبت میں ملاوٹ ہے اس محبت کی قیمت جو ہے وہ کم ہے، اور جس جو محبت خالص ہے اس محبت کی قیمت زیادہ ہے. اب ہر چیز کی ملاوٹ قبول نہیں کرتی، ہر چیز اپنے سے ملتی جلتی شے کی ملاوٹ قبول کرتی ہے. آپ نے برابر سنا ہوگا یہاں نہ صحیح اپنی طرف کہ یہ دودھ والا جو یہ دودھ میں پانی ملا کے بیچتا ہے، یہ ایک عام شکایت ہے دودھ والوں کے لیے ہمارے پاس سب کانٹیننٹ میں کہ وہ دودھ میں پانی ملا کے بیچتے ہیں. کبھی آج تک زندگی اتنی آ گئی میری، کبھی آج تک میں نے یہ نہ سنا کہ دودھ والا دودھ میں پیتل ملا کے بیچتا ہے. دودھ جو ہے وہ پیتل کی ملاوٹ قبول نہیں کرتا. اور اگر آپ کو سونا خریدنا ہو تو ان کا فلاں جگہ سے فلاں دکان سے لیجیے گا، وہ اصلی مال دیتا ہے اور رسید دیتا ہے، جب جائیے تو اسی بہت بدل لیتا ہے. کبھی یہ نہ سنا کہ فلاں جوہری جو ہے وہ دودھ سونے میں پانی ملا کے بیچتا ہے، اس کے گولڈ میں پانی ملا ہوتا ہے. گولڈ میں ہمیشہ پیتل ملتا ہے اور دودھ میں ہمیشہ پانی ملتا ہے. تو معلوم ہے ہر چیز جو ہے وہ ہر چیز سے ملتی جلتی محبت چیز کو قبول کرتی ہے، ملاوٹ میں ہر چیز کو قبول نہیں کر لیتی. تو عزیزان گرامی، محبت میں بھی دو چیزوں کی ملاوٹ ہوتی ہے بس، اس کے علاوہ تیسری چیز کی نہیں ہو سکتی. ایک غرض کی ملاوٹ ہوتی ہے، ایک حوث کی ملاوٹ ہوتی ہے. یا غرض کی ملاوٹ ہوگی محبت میں، یا حوث کی ملاوٹ ہوگی. تو ہماری محبتیں جو ادھر کی ہیں ان میں غرض و حوث کی ملاوٹیں ہیں، اس لیے ان کی قیمت کم ہے. جو ادھر کی محبتیں ہیں ان میں غرض و حوث کی ملاوٹیں نہیں ہیں، اس لیے اس کی قیمت جو ہے وہ زیادہ ہے. اب میں آپ کو دو سکے دکھا دوں جو محبتوں میں بنے ہیں، ایک ملاوٹ والی محبت میں بنا اور ایک خالص محبت میں بنا. ملاوٹ والی محبت میں جو سکہ بنا ہے اس کا نام ہے تاج محل. یہ عمارت بھی محبت ہی میں بنی، جو دنیا کی خوبصورت ترین عمارت کہلاتی ہے. تاج محل جو بنا ہے یہ محبت میں بنا ہے، مگر ایسی محبت میں بنا ہے جس میں غرض و حوث کی ملاوٹ ہے. اور ایک سکہ خالص محبت میں بنا ہے اور وہ ہے کعبہ، جس کے اندر غرض و حوث کی ملاوٹ بالکل نہیں ہے، خالص محبت میں بنا ہے. اب دونوں کا فرق محسوس کیجئے. چونکہ دونوں سکے محبت میں ڈھلے ہیں، لہذا ساری دنیا سے اپنی طرف انسانوں کو دونوں کھینچتے ہیں. کعبہ بھی کھینچتا ہے اور تاج محل بھی کھینچتا ہے، لیکن تاج محل ملاوٹ میں بنا ہے، یہ کھینچ لیتا ہے، تعظیم نہیں کروا پاتا. اور کعبہ خالص محبت بنا ہے، کھینچتا بھی ہے، سجدہ بھی کرواتا ہے. تو یہ معاملہ ہے محبت. جو کچھ بھی دنیا میں ہے وہ محبت ہے. اور یہ محبت جو ہے میاں، اس کو آپ کیا سمجھ لیجیے، کیا ہے یہ سمجھ لیجیے آپ، کہ جیسے
बहुत बड़ी फैक्ट्री हो, मीलों में बनी हुई हो और उसके अंदर बड़ी बड़ी मशीनें लगी हों और बहुत चीजें उसमें बन रही हैं और एक दफा बिजली गायब हो जाए तो पूरी फैक्ट्री डूब जाएगी। जो यहां पर वहीं पर रुक गया, क्या हुआ? क्या करंट चला गया, पावर चला गया, इसलिए रुक गई फैक्ट्री। तो मालूम हुआ कि ये चीज जो है ये पावर का जाकर मामला है। तो पावर से हर मशीन चल रही है, हर फैक्ट्री चल रही है, हर चीज चल रही है पावर से। पर जिस तरीके से फैक्ट्री पावर से चल रही है वैसे ये दुनिया की फैक्ट्री मोहब्बत से चल रही है। हर चीज की तह में मोहब्बत है, आदमी या जात की मोहब्बत या औलाद की मोहब्बत या खानदान की मोहब्बत या रिश्तेदारों की मोहब्बत या दीन की मोहब्बत या ईमान की मोहब्बत या अल्लाह की मोहब्बत, रसूल की मोहब्बत, अहले बैत की मोहब्बत, वतन की मोहब्बत, बहरहाल कोई ना कोई मोहब्बत है जिसके पीछे ये काम हो रहा है। तो रक्षा खींच रहा है गर्मी में आदमी, पसीने में बूढ़ा आदमी से पूछे कहाँ आज गर्मी में जान दे रहे हो, तो कहता है इतना खींचेंगे तो भूखे मर जाएंगे। तो अपनी जात की मोहब्बत है या अपनी औलाद की मोहब्बत है जो उसको भिजवा रही है रक्षा। राइफल लिए खड़ा है इस बॉर्डर के ऊपर, ना तुम जवान आदमी हो, इस खतरनाक जगह पर खड़े हो, सामने दुश्मन है, एक गोली आन के तुम्हें चाट जाएगी, खत्म हो जाओगे, जाओ वही सेफ ठिकाने बजा के बैठो। तो कहता है कि हम मर जाएंगे या दुश्मन आ जाएगा, वतन की मोहब्बत में खड़ा है। दो बजे रात को मातम हो रहा है, मैं सो रहा हो जाके दो बजे रात के, हुसैन की मोहब्बत है। हर चीज के पीछे आप देखेंगे तो किसी न किसी की मोहब्बत आपको फरमा नजर आएगी। तो निजामे कायनात जो चला रही है वो मोहब्बत चला रही है। अब ये हमें महसूस हो या ना हो लेकिन उसकी तय में अगर आप देखेंगे तो आखिर में जाके मोहब्बत निकलेगी उसमें। अच्छा, मोहब्बत ही अकेली वो जो है कि जो इंसानों को बराबर से मिली है, वरना कोई शायद इंसान को बराबर से नहीं मिली। दो भाई होते हैं सगे, एक सूरत का अच्छा होता है, एक सूरत का कमजोर होता है। रोज देख लीजिए, अपने घरों में देख लीजिए, एक ताकतवर है, मजबूत है, एक कम दुबला पतला है, कमजोर। एक भाई ने बहुत पैसे कमा लिए, दूसरे को बहुत की हैसियत नहीं। एक आदमी ने बहुत तालीम हासिल कर ली, दूसरा उतनी पढ़ाई नहीं कर सका, उतनी तालीम नहीं हासिल कर। तो इल्म में सब बराबर नहीं है, सूरत में सब बराबर नहीं है, दौलत में सब बराबर नहीं है, ताकत में सब बराबर नहीं है, किसी मामले में दिमाग में, अकुल में, समझदारी में सब आदमी बराबर नहीं है। और जिसके पास जो शय कम है उसका शिकवा करता है, तब हम गरीब आदमी हम कहाँ ये बच्चों को स्कूल में पढ़वा सकते हैं, ये गरीबी का शिकवा है। तब हम कमजोर आदमी हैं, हम ये बोझ कहाँ उठा सकते हैं, ये कमजोरी का शिकवा है। सर हम जाहिल आदमी हैं, हम ये मसले कहाँ समझ सकते हैं, ये जहालत का शिकवा है। तो जो चीज कम होती है उसका शिकवा भी है। अब अजीजानी गिरामी, दुनिया में वाहिद वो शय है मोहब्बत के जो अल्लाह ने बराबर से बांटी। आज तक मैंने अपनी जिंदगी में किसी से ना सुना कि साहब मैं मेरे पास इतनी मोहब्बत कहाँ कि मैं इतने बड़े खानदान से मोहब्बत कर सकूं, मेरे पास इतनी मोहब्बत कहाँ कि मैं चार चार बच्चों से मोहब्बत कर सकूं। वो साहब पहलवान आदमी हूँ कि दस बच्चे भी हो जाते दुबला पतला आदमी, बस दो बच्चे बहुत। तो मालूम है कोई शय ऐसी नहीं है जो बराबर से बटी हो लिखाए सिवाय मोहब्बत के, कि जितने भी हो मोहब्बत सबको बढ़ जाती है और कमी नहीं पड़ती। पर जो सबको बांटी थी बराबर से वही है जड़ सालत में मांग ली। Yeah.
क्या कोई ये नहीं कह सकता कि हमारे पास है नहीं। वरना अगर पैसे मांगे जाते तो भला हो जाता। तो मालदार थे उनका लिखो हमारी तरफ से अगले साल में $5 मिलियन। $5 मिलियन तो उन्होंने दे दिए। आप भी आए उनका आपका क्या लेने उनका $100 हमने $5 मिलियन दिए। तो जाहिर है कि $5 मिलियन जिसने दिए हैं वो तो चौड़ा होगा उसके मुकाबले में जिसने $100 दिए। दादा यहाँ ये है कि खुश है मांगो जो सबको बराबर से ताकि कोई शिकवा ना कर सके। वो 100 रकअत नमाज पढ़ना पड़ती है और हम तो कमजोर आदमी हमसे तो पढ़ी नहीं जाती। वो पहलवान है वो पढ़ लेता है। तो अब ये मामला ये चीज जो है ये मोहब्बत बराबर से मांगी जा रही है उसके अंदर कोई फर्क नहीं है। अहले बैत से मोहब्बत करो। और निगरानी इसके अंदर एक चीज ये भी आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि मोहब्बत एक अजीब चीज है, फितरत की देन है, ना इल्म है ना फन है। दुनिया में जो कुछ भी है दुनिया में पूरी रौनक आप देखते हैं, शहर बने हुए हैं और बिल्डिंग बनी हुई हैं और बड़े बड़ी मशीनें चल रही हैं और जो कुछ भी हो रहा है दुनिया में, जो कुछ भी आप देख रहे हैं, ये इल्म और फन का कॉम्बिनेशन है। इल्म और फन का कॉम्बिनेशन, ये इमारत जहां बैठे हुए हैं ये इल्म और फन का कॉम्बिनेशन है। कुछ इंजीनियर होंगे, कोई आर्किटेक्ट होगा, किसी ने डिग्री हासिल की होगी किसी यूनिवर्सिटी से, उसने बैठ के इसका ब्लू प्रिंट बनाया होगा, ये बनेगा, इधर ये हाल रहेगा, इधर ये गैलरी रहेगी, इधर ये रहेगा, ये सब बना चुना के वो जब सब मरहले गुजर गए उसने बना लिया और ठीक कर लिया। तो उसके बाद दूसरा स्टेज आया, क्या वो कारीगर बुलाए गए, मजदूर बुलाए गए, बनाने वाले बुलाए गए। वो पढ़े लिखे ज्यादा नहीं है, उनके पास किसी यूनिवर्सिटी की उसकी बड़ी डिग्री नहीं है। जो प्लास्टर कर रहे हैं, जो स्लैब डाल रहे हैं, जो प्लम्बरिंग का काम कर रहे हैं, जो इलेक्ट्रीशियन है, वो कुछ बहुत ज्यादा हाईली क्वालिफाइड लोग नहीं है, मगर वो अपना फन जानते हैं। अब उसके बाद उन्होंने उस हिसाब से अपने फन के हिसाब से काम किया, इसलिए कि वो चीफ इंजीनियर साहब जो हैं जिन्होंने पूरा नक्शा बना दिया था, उनसे कही ये दीवार और प्लास्टर कर दे तो उनसे नहीं हो पाएगा, कहीं टेढ़ा कहीं पतला कहीं कुछ होगा, अगर दिल भर लगा देंगे तो न कर पाएंगे, इसलिए कि उनके पास इल्म है फन नहीं है। और वो जो कारीगर है वो जो ना फटाफट तेजी के साथ करता चला जा रहा है, इसी को उसका फन है। तो दुनिया जो है वो इल्म और फन के कॉम्बिनेशन का नाम। ये ताजमहल जो बना खड़ा है या अहराम मिस्री जिनको दुनिया देख के हैरत करती है, 7,000 वर्ष पुराने ये मकबरे, ये इल्म और फन का कॉम्बिनेशन है। जिन्होंने इनके नक्शे बनाए होंगे, जिन्होंने इनके ब्लू प्रिंट बनाए होंगे, वो बड़े जबरदस्त इंजीनियर्स होंगे, मुहंदिस होंगे। फिर जिन्होंने इसको बनाया होगा वो बड़े फनकार होंगे। जब इल्म और फन का कॉम्बिनेशन हुआ तो ये इमारतें बन के तैयार हो गई। तो अधिदान ग्रामी दुनिया में जो कुछ भी रौनक है वो इल्म और फन की रौनक है। अच्छा, इल्म का हिसाब यह है कि इल्म हमेशा सीखने से आता है, पढ़ने से आता है। इल्म अगर आप पढ़िएगा तो आएगा, नहीं पढ़िएगा तो नहीं आएगा। जितना पढ़िएगा उतना इल्म हासिल होगा, और न पढ़िएगा तो नहीं हासिल होगा, क़यामत तक नहीं आएगा, बगैर पढ़े नहीं आएगा। इल्म पढ़ा ही जाता है, और जितना पढ़ते जाइएगा उतना इल्म में आपका इजाफा होता जाता है। फन हमेशा सिखाया जाता है, जितना सीखेगा आदमी उतना बड़ा फनकार होगा। तो फन हमेशा सीखने से आता है और इल्म हमेशा पढ़ने से आता है। मोहब्बत ना इल्म है ना फन है, ना किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ाई जाती है ना सिखाई जाती है, लेकिन आदमी को फितरत देती है मोहब्बत। अब इसकी मिसाल यूं समझ लीजिए आप कि
बेटा बेटी लोग क्या होते हैं, अब लड़का जवान हुआ तो बाप ने उसकी शादी कर दी और साल भर के बाद उसका खुद बेटा होने वाला है। तो आज तक किसी बाप ने यह ना कहा कि बेटा सुना है कि हफ्ते ऐसे में तुम्हारे यहाँ खुद नया मेहमान आने वाला है, तुम खुद बाप बनने वाले हो, ज्यादा बैठ जाओ मेरे पास 5 मिनट, तुम्हें तुम्हें बता दूं कि बाप की मोहब्बत क्या होती है। लेकिन तुम पहले पहल बाप बनने जा रहे हो, तुम्हें क्या पता कि बाप क्या चीज है। मैं पुराना बाप हूँ, कई बच्चों का बाप हूँ। तो जरा सा बैठ जाओ ताकि मैं तुम्हें बहुत बाप की मोहब्बत के दो चार गुर बता दूं, ताकि बाद में तुम्हें परेशानी ना हो। ना किसी माँ ने आज तक कहा, माओ ने बेटियों को सिखाया भी और पढ़ाया भी, और जब बेटी की खुद औलाद होने वाली हुई तो किसी माँ ने ना कहा कि बेटा 5 मिनट के लिए बैठ जाओ, मैं तुम्हें बता दूं कि मांगता क्या है। माँ की मोहब्बत दुनिया में मशहूर है, ममता कहलाती है, तो ममता के दो चार गुर मैं तुम्हें सिखा दूं, इसलिए तुम्हें तो कोई तजुर्बा है नहीं अभी। मगर तजुर्बे ने यह बताया कि हर लड़का जब बाप बन गया तो उसने अपने बच्चे से वैसे ही मोहब्बत की जैसे उसके बाप ने उससे की, और हर लड़की जब माँ बन गई तो उसने अपने बच्चे को वैसे ही पाला जैसे उसकी माँ ने उसको पाला था। मालूम मोहब्बत ना इल्म है ना फन है, न सिखाई जाती है न पढ़ाई जाती है। अब जो लोग मोहब्बत अहले बैत के लिए हवाले पूछते हैं, ये मोहब्बत न करने के बहाने हैं। मोहब्बत न करने के बहाने हैं, हवाले उसके लिए जाते हैं जो चीज सिखाई जाती है या पढ़ाई जाती है। ये न सिखाई जाती है न पढ़ाई जाती है, इसी को अजय रिसाल बना के मांग लिया कि भाई यही कीमत है रिसाल। पूरा दिन उसी वक्त फंक्शन करेगा और उसी वक्त काम करेगी ये मशीन जब आपके पास मोहब्बत है। और अगर मोहब्बत नहीं है, नफरत है, तो दीन का कोई फायदा और मजहब का कोई यूज जो है वो नहीं। समझा क्या है इसका सेंस जो है वो ये है कि दीन का जो फायदा है और दीन का जो असल मकसद है वो ये है कि आप एक दूसरे से प्यार करें, मोहब्बत करें, एक दूसरे के साथ हमदर्दी करें, इंसानियत बरतें। और अगर वो जौहर आप में नहीं है तो दीन जो है वो आपके लिए बेकार है, फिर उसके अंदर मजहब से कोई फायदा और दीनदारी से कोई फायदा जो है वो नहीं असल चीज। अब उसके अंदर जो मेयार बनाया गया वो अहले बैत की मोहब्बत, इसलिए कि अहले बैत कायनात के बेहतरीन इंसान थे, लिहाजा उनकी मोहब्बत को मेयार बना। उनकी मोहब्बत तुम्हें है। अब ये नुक्ता आपकी समझ में नहीं आता तो ये आपकी समझ कर सकते हैं। कीमत ये है, देखिए दुनिया में ये इतना सिंपल फलसफा है माल और कीमत कि जिसको हर आदमी जानता है, जाहिल से जाहिल देहाती वो भी इधर के नहीं अपनी तरफ के, जो बिल्कुल जंगलों से आते हैं शहरों में खरीदारी करने या किसी काम से, माल और कीमत का फलसफा वो भी समझते हैं। दस्तखत तो नहीं करना जानते, पैसे लेते हैं अंगूठा लगाते, मगर माल और कीमत का फलसफा वो भी जानते हैं। और नहीं उससे भी कम पीछे आई है, वो बच्चे जो पैदा हुए हैं सबसे पहले जो फलसफा समझते हैं वो माल और कीमत का है। अभी उनको इसका होश नहीं है कि वो नंगे हैं कि कपड़े पहने हैं, वो भागते हुए नंगे भी घर से बाहर निकल जाते हैं। मगर इसके बावजूद कि उनको अभी इसका एहसास नहीं है कि वो नंगे घर से बाहर जा रहे हैं, माल और कीमत का फलसफा वो भी जानते हैं। अब कब से बच्चा जान जाता है माल और कीमत का फलसफा, ये मैं आपसे बता दूं। जिस सिन से बच्चा बाप से पैसे मांगने लगे, जिस उम्र में बच्चा अपने बाप से पैसे मांगने लगे कि अब्बा पैसे लो, समझिए ये माल और कीमत का फलसफा समझ गया।
इसलिए कि ये पैसा नहीं चढ़ पाएगा। सिक्के में या नोट में कोई मजा नहीं आएगा कि जिसको रख के मुंह में चूसे ही। ये पैसे इसलिए मांग रहा है कि दरवाजे पर जो आइसक्रीम वाला बोल रहा है, ये जब पैसे देगा तो वो आइसक्रीम देगा, वो इसको पसंद है, लिहाजा ये पैसे जाके उसको देगा तो वो आइसक्रीम उसके बदले में इसको देगा, ये खाएगा, इसलिए मांग रहा है। तो इतना छोटा बच्चा भी माल और कीमत का फलसफा समझता है, जो अभी इतना नहीं समझा है कि उसको कपड़े पहन के बाहर निकलना चाहिए कि आइसक्रीम वाले की आवाज सुन के नंगे बाहर निकल जाना चाहिए, लेकिन वो माल और कीमत का फलसफा जानता है। सवाल यह है कि जो नन्हे नन्हे बच्चे जानते हो, बुजुर्ग उलमा इस्लाम नहीं जानते, इसकी हैरत है। और एक बात यह भी है कि माल खरीदने से पहले आपको पूरा जरूरत क्यों बहस करने का, शरण अखलाकान कानूनन हर तरह से आप किसी माल की कीमत लगा सकते हैं, दुकानदार का दे चाहे बेचे दे चाहे ना बेचे, उसको इख्तियार है, लेकिन आप कीमत मुय्यन कर सकते हैं अगर आप मालिक हैं, और खरीदार को इख्तियार है कि वो खरीदे या ना खरीदे, जो कीमत आप मांग रहे हैं उस कीमत के ऊपर वो शायद ले या ना ले, उसको पूरा इख्तियार। हम दुकान पर कपड़ा खरीदने गए, काली शेरवानी बनाना आती है, मेरा काला कपड़ा चाहिए, हम कहिए ठीक है, देखा वाला पसंद किया दो चार कपड़ों में से एक कपड़ा, उनका ये दे दो, ले लिया तो शेरवानी बना ली, तो शेरवानी पहन के नमाजें ही पढ़नी है, मजलिसें ही पढ़नी। अब एक दिन फिर दुकान पर गए, कहेंगे आपके यहाँ से हम ले गए थे कपड़ा शेरवानी का, कितने पैसे हो गए उसके, उनका था वो मसल फर्ज कीजिए कि 200 रुपये मीटर का था। तो अब जो कहे दुकानदार वही लीजिए, अब इसकी गुंजाइश नहीं है कि आप बहस कीजिए कि हम तो 100 रुपये मीटर में देंगे, अब गुंजाइश नहीं है। हाँ, जिस वक्त धान का वो कटा नहीं था और आप उसको देख रहे थे, उस वक्त आप जितनी चाहे बार्गेनिंग कर लेते, तो कहता 200 रुपये मीटर, आप कहते नहीं हम तो 50 रुपये मीटर लेंगे, आपको देना होगी देना दे रहा हूँ दूसरी दुकान दे। तो आपको इख्तियार था कि आप 50 रुपये मीटर कहें उसको, और उसको इख्तियार था कि वो 200 रुपये मीटर कहे उसको, दोनों को इख्तियार था जो चाहे कहें। लेकिन जब आपने एक दफा ले लिया और इस्तेमाल कर लिया, तो अब जो कोई पैसे वो कहता है वही देना पड़ेंगे, ये शरण और कानून नटराज यही मामला है, उसके अंदर कोई गवाह नहीं है। तो अज़ीज़ाने गिरामी, अजर रिसालत रसूल की तबलीगात की कीमत मोहब्बत अहले बैत है, ये माल है, ये कीमत है, जिसका दिल चाहे ये कीमत दे, जिसका चाहे ये कीमत ना दे। अगर आपके ख्याल में ये कीमत ज्यादा है तो आप कम कीमत लगाइए इसकी, कम कीमत लगाइए इसकी, या न लीजिए इस कीमत के ऊपर, हमें इस कीमत पर ये माल नहीं चाहिए, हम नहीं लेंगे। लेकिन ये सारी बहस कलमा पढ़ने से पहले कीजिए, मालिक जो मांग रहा है वही कीमत देना पड़ेगा। अब इसके अंदर सिर्फ एक बात और करूं आपकी खिदमत में, और उसके बाद अपनी बात को मुख्तसर करूं। ये सब कुछ तो सही है, मगर ये जो इस्लाम का दावा है कि हम दीन फितरत हैं और फितरत इंसानी में और हम में कोई फर्क नहीं है, बात तो समझ में आती है वही कि इस्लाम को दीन फितरत होना चाहिए, इसलिए कि जिसने इंसान बनाया है उसी ने मजहब भेजा है। तो ये बात समझ में नहीं आती कि मजहब किसी और फितरत का हो, इंसान किसी और फितरत का हो।
दोनों के अंदर आंगिया जंगी हो, हम आंगी होना चाहिए, ये तो ठीक बात है, मगर ये बात भी ठीक है कि मोहब्बत कहे सुने से नहीं होती। ठीक है, और कीजिएगा इस मसले को, मोहब्बत जो है वो कहे सुने से नहीं होती है, पैसे दे दिला के नहीं होती है, मारपीट के नहीं होती है। मोहब्बत तो खुद ब खुद पैदा होती है। अगर किसी के दिल में मोहब्बत अहले बैत नहीं पैदा हो रही है तो बेचारा क्या करे, क्या कह रहे हो, झूठ बोल रहे हैं, अल्लाह से झूठी बात कह रहे हैं कि हम करते हैं अहले बैत से मोहब्बत। तो दिल की नियतों का जानने वाला है वो देख लेगा कि झूठा है, नहीं पैदा होती तो क्या करें, मजहब छोड़ दे, इस्लाम छोड़ दे, सही समझते हो मजहब को छोड़ दे, क्या करें। तो ये कैसा हुक्म है, ये मोहब्बत करो, ये हुक्म तो समझ नहीं आता फितरत के खिलाफ, क्या लिबास से मोहब्बत करो कैसे करें, अगर हमारे दिल में नहीं पैदा होती तो कैसे करें। देखिए ये जो हदीस में है कि हमारी मोहब्बत इम्तिहान है, ये इम्तिहान कैसे है सुनिए, ये कैसे इम्तिहान है मोहब्बत अहले बैत, मोहब्बत अहले बैत ऐसे इम्तिहान है कि इंसान है बड़ा सियाना, हर एक को धोखा देता है, आपस में भी एक दूसरे को धोखा देता है, झूठ बोलता है, और इतना होशियार है कि जानवरों को धोखा देकर उनको पकड़ लेता है। समझा, इतना होशियार है कि जानवरों को धोखा देके उनको पकड़ लेता है, ये इसकी होशियारी का आलम है, और सजा लेता है शेर को, तमाशा बना लेता है सर्कस में ले जाकर, अब और क्यों क्यों है। तो ये अल्लाह के साथ भी जरूर धोखा करता, अल्लाह ने कहा हम तुम्हारे खालिक हैं तो हमको धोखा नहीं दे सकते, हम ऐसी तरकीब करेंगे कि तुम खुद धोखा कर जाओ, हमको धोखा नहीं दे सकते। अब एक मिसाल सुन लीजिए बस बात वादे हो जाएगी। देखिए बाजी मोहब्बतें ऐसी होती हैं जो फितरत में आदमी लेके पैदा होता है या कुदरती तौर से पैदा होती हैं उसके, मसलन औलाद की मोहब्बत, हर आदमी के दिल में औलाद की मोहब्बत कुदरती तौर से पैदा होती है। जितने हजरात यहाँ साहिब औलाद बैठे हैं मैं उन सबसे ये बात पूछता हूँ कि औलाद की मोहब्बत पैदा करने के लिए कुछ करना नहीं पड़ता है, बस इधर वो आया दुनिया में और इधर साथ में अपने मोहब्बत भी लाता है। वो लड़के जिनकी अभी शादी ब्याह नहीं हुआ है और जिनकी औलादे नहीं है उनको औलाद की मोहब्बत का सही अंदाजा नहीं है, जितने हम भी शादी से पहले औलाद से पहले हमें भी नहीं अंदाजा था, लेकिन जैसे ही शक्ल देखी जैसे ही बच्चा आया वैसे ही एकदम चेंज हो जाता है, और मोहब्बत जो है वो कुदरती तौर से पैदा हो जाती है। क्या अगर उसको खांसी आ रही है तो परेशानी है, अगर उसको बुखार आ गया तो घूम रहे हैं परेशान, दवा लाओ ये करो करो, वो फौरन मोहब्बत जो कुदरती पैदा हो जाती है। तो ये मोहब्बत फितरत की देन है, जो माँ बाप के दिल में औलाद की मोहब्बत पैदा होती है वो फितरत की देन है जो उसी वक्त पैदा हो जाती है। हर लड़का जवान 30 बरस का लड़का, और आप एक बहुत बड़े होटल के टेरेस पर खड़े हैं जो 50-60 वाला बिल्डिंग है, ऊपर से देख रहे हैं, और नीचे आपका लड़का कार से उतरा, उधर लड़का कार से उतरा और दहने बाएं से दो आदमी बड़े बड़े खंजर लिए हुए उसको कदर करने के लिए झपटे। आप 60 मंजिला बिल्डिंग को ऊपर खड़े हैं,
وہاں سے چیخیے گا تو نیچے آواز بھی نہیں آئے گی, کود پڑیے گا وہاں سے تو لڑکے سے پہلے مر جائیے. آپ کے پاس کوئی ریوالور کوئی رائفل کوئی چیز بھی نہیں ہے کہ وہاں سے فائر کر دیں. لفٹ سے آئیے گا تو جب تک پہنچیے گا اس وقت تک لڑکے کے ٹکڑے ہو چکے ہوں گے. بڑی مجبوری کے عالم میں یہ منظر دیکھ رہے تھے کہ آپ نے دیکھا کہ کب اس کے کہ وہ دونوں خنجر والے لڑکے تک پہنچے, میں نکل آیا کہیں سے اور ان میں سے ایک کو ادھر گرایا اور ایک کو ادھر گرایا اور لڑکے کو خیر سے ہوٹل کے اندر پہنچا دیا. سے ہر صاحب اولاد دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائے کہ آپ کو مجھ سے محبت ہو جائے گی, محبت ہو جائے گی کہ نہیں. انتظار تو نہیں کرنا پڑے گا کہ کتاب میں دیکھ لے تو محبت کرے, یا کوئی مولانا ہمارے ہیں پیر ہیں ہمارے ان سے پوچھ لیں تو محبت کریں, یا یہ کہ اگلے جمعے سے محبت شروع کر دیں گے. امیڈیٹ بغیر تاخیر کے فوراً آپ کے دل میں ایک طرح سے محبت پیدا ہو جائے گی. اس لیے کہ جس سے آپ کو محبت ہے میں نے اس کو بچایا. محبت پیدا ہو جائے. محبت کرنے والے کتنے, دونوں ہاتھ اٹھاتے مسلمان کہ ہم چاہے دل میں خاک اڑ رہی ہو ان کا ہم یہ پوچھیں گے نہیں, ہم یہ پوچھیں گے نہیں جس نے مرتے اسلام کو بچایا ہے اس سے محبت کس کو.
और दुश्मन भी वैसे। ये जो 6 महीने के बच्चे गए बच्चे जो 4 वर्ष की यतीम बच्ची को तड़पा तड़पा के मार डाले, खुदा की कसम ये हुसैन के दुश्मन खाली नहीं थे, ये इंसानियत के दुश्मन, ये इंसानियत के दुश्मन। वरना गौर के काबिल बात है अलीदा ने गिरानी कि कितना कितनी जलील थी वो उम्मत और कितनी बेगैरत थी वो उम्मत जिसने अपने रसूल की नमाज़ियों को कर आप सोचिए तो सही कि ये कैसे लोग थे और उसके बाद से सोचते चले आइए आज तक, तो वो जैसे थे वैसे थे, उसके बाद से आज तक कैसे लोग हैं जो उनकी तारीफ करते हैं। जुल्म को हल्का करने की कोशिश करते हैं और जाते हैं कि उनके खिलाफ जो नफरत की लहर है उसमें कमी पैदा हो। वो कैसे लोग, उनसे ज्यादा ताज्जुब हमें आज के लोगों पर है, इसलिए कि उनके पेश नजर हुकूमत थी, उनके पेश नजर इख्तदार था, उनके पेश नजर इनाम और जायजा और गवर्नरी और ये सब चीजें थी। यहां तो कुछ भी मिलने वाला नहीं है। जो यजीद की तरफ से सफाइयां दे रहा है उसको ना हुकूमत मिलने वाली है, ना इनाम मिलने वाला है, ना कहीं से कोई पैसा मिलने वाला है, ना कोई उसके ओहदे में इजाफा होने वाला है, कुछ नहीं होने वाला है। महज खिवासत नफ्स की बुनियाद के ऊपर वो फेवर कर रहा है और कोई दूसरी कोई वजह समझी भी नहीं आती। उनकी गलत वजह सही मगर समझ में तो आती है कि इब्ने ज़ियाद को पूरे इलाके पर इख्तदार की तमन्ना थी, उमर साद को रय की हुकूमत की तमन्ना थी, फौजियों को जायदाद और इनाम और इसकी तमन्ना थी, यजीद को अपने दादा के दीन को वापस लाने की तमन्ना थी। उनका कोई टारगेट तो था, वो बिल्कुल गलत था, बिल्कुल गुमराही का था, सब कुछ मैंने माना, पर कुछ था तो या तो कुछ भी नहीं है। और उसके बाद याद भी है आप यकीन मानिए कि हुसैन को शहीद करना अगर इस उम्मत के जालिम होने की दलील है तो सैलानियों को कैद करना इस उम्मत के बेहया आदमी से, इस उम्मत के बेहया होने की दलील। और आप यकीन माने कि अगर किरदार मोहम्मद वाले मोहम्मद ना हो जो असली इस्लाम है और इस्लाम यही हो जो इनका है तो किसी शरीफ आदमी का मानने के लायक मजहब नहीं है। शराफत फरियाद करेगी अगर आपने मान लिया, क्यों क्या तारीख के अंदर मौला अली की मिसाल नहीं कि जो खातून उनसे खुद लड़ने आएंगे लश्कर कमान करने, जब उनको शिकस्त हो गई और उनके साथी मार डाले गए तो मौला अली ने किस इज्जत तो एहतराम के साथ उनको भेजा। उसी तारीख में उसी इलाके में उसी जगह की मिसाल मौजूद है कि नहीं है? थोड़े चंद बरस पहले ये भी नहीं है कि उनको मालूम ही नहीं था क्या होता है, बीवियों से क्या झगड़ा था, सैलानियों से क्या झगड़ा था, बच्चों से क्या झगड़ा था, मगर ये बात नहीं है। दिल में आग के शोले भरे हुए थे, अदावत बकौल मीर अनीस के मुद्दत से थे जो शाम के सरकश भरे हुए खाली किए हुसैन पर तरकश भरे हुए।
कि दिलों में दावत थी, छोटे छोटे बच्चों को जिंदा नहीं छोड़ा। आप इंसाफ से बताइए, कभी कभी करबला के सारे वाकयात आपके क्यों मानने हमारे सामने भी नहीं है, बहुत से वाकयात हम तक नहीं पहुंचे। जमाना इतना खराब गुजरा दरमियान में, ये सच्चाइयां जो थी बहुत कुछ रास्ते में खो गई। एक मशहूर वाकया है जो बच्चे बच्चे ने यहाँ के सुना है, और किसी कोई मोमिन ऐसा नहीं जो मजलिसों में जाता हो उसको ना मालूम हो, कि जब हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम इजाजत मांगने के लिए आए हैं और इमाम इजाजत नहीं दे रहे थे, तो शहजादी सकीना बच्चों को लिए हुए हाथों में सागर लिए हुए हाँ तो उन्होंने घेर लिया था जैसा प्यास है। आमतौर से रवायत मशहूर पड़ी जाती है, तो तारीफ लिखती है कि उस पर जनाब सकीना के साथ 40 या 42 बच्चे थे। ये बागे रिसालत की कलियां थी, इनके नाम भी नहीं मालूम है, इनकी तफसीलात भी नहीं मालूम है, इनकी एड्रेस भी नहीं मालूम, लेकिन 40 या 42 बच्चे थे जिन्होंने जनाब सकीना के हमदार सूखे सागर हाथों में लिए गए थे। तो 40 या 42 तारीफ लिखती है, हम कंफ्यूज नहीं है, तारीफ लिखती है। तो चलिए हम 40 माने लेते हैं, दो गलत की है। अगर 40 बच्चे थे तो 40 बच्चों में एक जिंदा बच्चे पहुंचे थे इमाम मोहम्मद बाकर। लोग सवाल कर लेते हैं कि साहब कुछ मौलाना ये पढ़ते हैं वो पढ़ गए,
कि दिनों रात का पता नहीं था और वो पढ़ गए कि दिन की धूप थी और रात की ओस थी, सही क्या रवायत है? सही दोनों रवायतें पढ़ते हैं लोग, दोनों रवायतें सही हैं। इसलिए कि अहले बैत एक दिन कैद नहीं रहे, साल भर कैद रहे। साल भर में मौसम तब्दील होते हैं, गर्मियों में वो कैद खाना था जिसमें दिन की धूप और रात की ओस थी, और सर्दियों में वो कैद खाना था जिसमें पता नहीं लगे कि दिन कब आया रात कब आया। बहरहाल सकीना एक रात अपने बाप को बहुत याद कर रही थी और बड़ा मिलता जुलता अंदाज था दादी का। पूरी दादी को भी बाप के बाद मसाइब के दरवाजे खुल गए, पोती को भी बाप के बाद मसाइब के दरवाजे खुल गए। दादी भी दुनिया से रोती भी गई, पोती भी दुनिया से रोती भी गई। दादी का भी पहलू शिकस्ता था जब दुनिया से गई, पोती भी सर से पैर तक जख्मी गई जब दुनिया से गई। और अंग्रेजा ने गिरा भी जिस दिन दादी दुनिया से गई है, दादी ने अपने बाप को ख्वाब में देखा था। जिस दिन पोती दुनिया से गई उसने अपने बाप को ख्वाब में देखा, ख्वाब देख के चौक पड़ेगा होगी अम्मा अभी तो बाबा से कहा चले। जैनब ने बच्ची को लाख संभालना चाहा मगर जब्त के बंधन टूट गए। जैनब भी रोने लगी, सैदानियां भी रोने,